शुभ प्रभात बकरियां। चलो आज का भोजन बनाते हैं। आज हम बनाएंगे गर्मा गर्म मटन करी, जिसके लिए मैं बकरे का गोश्त काट रही हूँ। देखो, ताजा मांस डाल दिया है। बहुत अच्छे, अब हम खाना बना सकते हैं। देखो गोश्त डाल दिए, अब इसे हल्के हाथ से भूनना है। पहले टमाटर, लहसुन और अदरक डालो, फिर सारे मसाले हल्के। आहा, कितना स्वादिष्ट लग रहा है। बस खा के देखिए चाची जी, बहुत अच्छा बना है। ये हुई ना बात, बहुत अच्छा।